दोस्तों मूवीज में आखिर साउंड इफेक्ट कैसे बनाए जाते हैं ये जानकर आपका रिएक्शन कुछ ऐसा होने वाला है। नंबर 1, मैंने कभी नहीं सोचा था कि मूवी में जो हॉर्स के दौड़ने की आवाज होती है वो असल में उसकी असली आवाज होती ही नहीं, वो तो बस कोकोनट को कुछ इस तरीके से पटकने की आवाज होती है। नंबर 2, मैं शर्त लगाता हूँ कि मूवीज में आपको डायनासोर से कम उसकी आवाज से ज्यादा डर लगता होगा। वेल, ऐसा इसलिए क्योंकि साउंड आर्टिस्ट इस आवाज को बनाने के लिए हाउलर मंकी की आवाज, लायन के दहाड़ने की आवाज और लेपर्ड की आवाज जैसे कई जानवरों की अलग अलग आवाजों को इकट्ठा करके उन्हें मर्ज कर दिया जाता है और एडिटिंग के थ्रू उन्हें ज्यादा से ज्यादा डरावना बना दिया जाता है। तभी हमें ये साउंड्स इतनी डरावनी सुनाई देती हैं।